ह्यूमिडिफायर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये एयर की ड्राइनेस को कम करके बेबीज़ को रिलीफ देता है। फिर बाद में है यूकलिप्टस ऑयल, जो आप थोड़ी ड्रॉप्स ह्यूमिडिफायर में डाल के बेबीज़ को आराम दे सकते हो। नेक्स्ट इज़ द स्टीमर। आप तो जानते ही हो ये क्या जादू करता है कफ एंड कोल्ड में। ये है बेबीज़ वेपर अप, जो आप उनके फीट में लगा के उनको वार्म दे सकते हो। फिर नेक्स्ट इज़ ये सैलन नेज़ल स्प्रे ड्रॉप्स। ये है नेबुलाइज़र, जिससे भी आप सैलिन वाटर का मिस्ट बेबीज़ को देके उनका डीकंजेशन थोड़ा दूर कर सकते हो। तो ये मास्क आप उनके नाक में लगाएं और ये सैलिन वाटर का मिस्ट से उनको बहुत ही रिलीफ मिलता है। फिर लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ये है हमारा शो स्टॉपर नेज़ल एस्पिरेटर, जो म्यूकस वैक्यूम की तरह बाहर खींच लेता है। ये बहुत ही यूज़फुल चीज़ है गाइस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।